ये शायरी तुम्हारे लिए है। तुम्हें पता है, किसी के पास है वो सारे का सारा, मेरे पास बस एक तस्वीर है उसकी, और बस कुछ उसकी यादें जो हम उसको हर रोज़ उसको याद करके उसकी यादों में मगन रहते हैं। तो तुम्हें पता है, ए अल्लाह, उस शहज़ादी का ख्याल रखना जिसका ख्याल मुझे हर वक्त रहता है। प्लीज़ प्यारी सी शायरी के लिए कमेंट करिएगा।